ये देख लो फाइनली सब कबूतर अपने दाना पानी खाते हुए। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। ओनली भाई पिजन टिप्स को भाई सपोर्ट करो। अब पिजन टिप्स समीर को भी भाई सपोर्ट करो। ये देख लो कैसे कबूतर लग रही है, माशाल्लाह। जरूर बोलो कबूतर आधे से ज़्यादा भाई कम हो गए, कोई बात नहीं, इंशाल्लाह बहुत जल्दी हो जाएगी। आप लोग का सपोर्ट रहेगा। फाइनली वो 2 बच्चा बड़ा भी हो गया, अब वो निकलने भी लगा खुदी से माशाल्लाह। यहाँ पे भी 2 बच्चे हैं, ये देख लो भाई, इसके भी शौकीन कराएंगे इंशाल्लाह। पहले ये देख लो ये कबूतर सब दाना पानी खाते हुए। ये भूख बहुत लगी है, हम यहाँ से लिया तो ऐसे मिलते हैं नेक्स्ट।